हे गाइस, मेरा भी नवीन हो, आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो F25 Pro 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, जैसे ही गाइस आपको किसी भी ऐप का नोटिफिकेशन आता है तो आपको नोटिफिकेशन के साथ साउंड सुनाई नहीं देता, साउंड नहीं शो करता, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे की ओर साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स में जाना है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिया जाता है गाइस वाइब्रेट ऑन रिंग का, तो आप इसे ऑन कर दीजिएगा। तो गाइस आप जैसे इसे ऑन करेंगे तो इससे क्या होता है कि आपको जब भी कोई भी इनकमिंग कॉल्स वगैरह प्राप्त होता है तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करता है, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। साउंड मोड की बात करें तो गाइस यहाँ से आप हमेशा रिंगिंग वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट करके रखिएगा, क्योंकि इसमें क्या होता है कि अगर आप साइलेंट मोड के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन के साथ साउंड नहीं सुनाई देगा। तो यहाँ से आप परमानेंटली रिंगिंग वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिएगा एंड उसके बाद यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट नहीं होगी तो यहाँ से आप सेट कर दीजिएगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी, सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।